वालेकुम माय प्यारे व्यूवर्स। आज हम बना रहे हैं दम वाला कीमा। तो ये जी हमारा दम वाला कीमा है। इसमें हमने दम वाला प्याज भी ऐड किया है और इसमें हमने आलू और मटर भी शामिल किया है। तो चले अब रेसिपी की तरफ चलते हैं। जी आज हम बनाने जा रहे हैं बीफ कीमा। ये मेरे पास मोटा कीमा है, ठीक है। मशीन वाला मैंने नहीं लिया, आप चाहें तो सेम रेसिपी के साथ वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें मैं वेजिटेबल्स शामिल कर रही हूँ, आलू और मटर। इसको मैंने छील लिया है, उसमें अलग से उबाल लूँगी। अगर आप आलू मटर शामिल नहीं करना चाहें तो आप इसमें चने की दाल या सफ़ेद चने या उसके अलावा शिमला मिर्च भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आप कुछ भी नहीं इसमें वेजिटेबल्स इस्तेमाल या दाल नहीं इस्तेमाल करना चाह रहे तो आप इसको सिंपल एज ए कीमा भी बनाना चाह रहे, जो दम वाला बनाना जा रही हूँ मैं। अच्छा, उसके लिए मैंने जो चीज़ें ले ली हैं, बेसिक से मसाले लिए हैं। मैंने टमाटर ले लिया है एक बड़ा काट के, साबुत में मैंने हरी मिर्ची को लंबा लंबा काट लिया है, प्याज मैंने चॉप कर लिया, लहसुन अदरक का पेस्ट ले लिया है। ये मेरे पास देसी घी है, मैं इस पर देसी घी में बनाना जा रही हूँ क्योंकि इसका टेस्ट ज़्यादा मज़े का बनेगा। आपके पास देसी घी नहीं है तो आप सिंपल ऑयल में भी बनाएं, इंशाल्लाह बहुत अच्छा बनेगा। उसके बाद धनिया पाउडर है, नमक, मिर्च, हल्दी और कुछ मैं इसमें साबुत मसाले शामिल करूँगी। जी इसके पास मेरे पास है जी दही, आधा कप दही मैं ले लूँगी इसकी बुनाई के लिए। तो ये जो मैंने प्याज मैंने कट करके रखा हुआ है एक, ये मैं इसको सारा चीज़ें जब पक जाएगा हमारा कीमा तो उसको दम पे लगाने के बाद इस्तेमाल करूँगी। प्याज इससे बड़ा अच्छा टेस्ट आता है। तो चलें अब रेसिपी की तरफ चलते हैं। ये मैंने अपना ऑयल डाल दिया, ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। इसमें हम साबुत मसाले शामिल करेंगे जिसमें 2 से 3 लौंग, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी और काली मिर्च है, इसको शामिल करेंगे। उसके साथ हम इसमें शामिल कर देंगे प्याज को हम बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन करेंगे, इसको हल्का सा गोल्डन ब्राउन करेंगे। या मैं कढ़ाई का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहे तो कोई भी पैन इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपको रिक्वायर्ड है। यहाँ पे हमारे प्याज जो वो ब्राउन हो रहे हैं, दूसरी साइड पे हमने अपने जो वेजिटेबल्स इनको उबाल के रख दिया है। तो कीमे जब भी हम बनाएंगे तो इसमें ऑयल का इस्तेमाल ज़्यादा ही होगा। आम रूटीन में हम ऑयल का इस्तेमाल इतना नहीं करते, लेकिन कीमे के लिए खसूसन घी ज़्यादा चाहिए। ये हमारे प्याज जो है ना वो ब्राउन होने की तरफ जा रहे हैं। जैसे ही थोड़े से और ब्राउन होते हैं हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर देंगे। प्याज हमारे आलमोस्ट जो है ना वो जैसे में चाहिए थे, थोड़े से गोल्डन ब्राउन हो चुके। इस टाइम पे हम आके अपना अदरक लहसुन का पेस्ट जो है ना वो शामिल कर देंगे, ठीक है। इसमें थोड़ा सा पानी जाएगा इसकी खुशबू को लिए। इसको 2 से 3 मिनट हम यहीं पर बनाई करेंगे क्योंकि लहसुन अदरक की यहाँ पे ही भुनाई होनी ज़रूरी है। अगर हम इसमें फ़ौरन टमाटर डाल लेंगे तो ना तो अदरक लहसुन की खुशबू खत्म होगी और ना हमारे टमाटर अच्छे से भुनेंगे। इस वजह से यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन उसके बाद झटपट चीज़ें हो जाती हैं। लेकिन यहाँ पे हमें टाइम चाहिए, तो इस वजह से हम इसको 2 से 3 मिनट देंगे ताकि हमारे प्याज के साथ साथ हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट जो है वो भी अच्छे से ब्राउन हो जाए। देन हम इसमें टमाटर मिर्चें शामिल करेंगे। आप कभी भी पहले टमाटर इसके साथ शामिल ना करें, ना टमाटर की बुनाई होएगी और ना ही आपके लहसुन की जो खुशबू है वो ख़त्म होगी। तो जब तक हम ये कर रहे हैं आप लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर दें, तो उतनी देर हम अपना टमाटर मिर्च वगैरह शामिल करते हैं। टमाटर मिर्च मैंने यहाँ पे शामिल कर दिया, ठीक है। लहसुन अदरक की बुनाई मिर्च है, थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। नमक मिर्च हम अभी ऐड नहीं करेंगे, ठीक है। नमक मिर्च मैं इसमें बाद में ऐड करूँगी। अभी मैं इसमें कीमा ऐड करूँगी ताकि टमाटर के साथ हमारा कीमा थोड़ा गल भी जाए और इसका पानी वगैरह जो है ना वो फिक्स हो जाए। यहाँ पर मैंने अपना कीमा ऐड कर दिया है। कीमे को भूनने की बारी आ गई है, ठीक है। नमक मिर्च अभी कोई मैंने इसके स्पाइस वगैरह जो है ना वो शामिल नहीं किए। सिंपल मैं इस कीमे को टमाटर लहसुन अदरक में ना 10 से 15 मिनट बनाई करूँगी। इतना इसमें मैंने भूनना है कि ये हमारा कीमा जो है ना वो अपना ये जिसका रेड कलर है, रेड से ये ब्राउन की तरफ चला जाए, ठीक है। फिर उसमें मैं शामिल करूँगी मसाले। जब मैं शामिल करूँगी तो मैं इसमें कट शामिल नहीं करूँगी। हमारे पास दही है, आधा कप मैंने दही ले लिया है। उसके बाद हम इसमें अपने स्पाइस वगैरह शामिल करते हैं। यहाँ पर 1 चम्मच नमक, ठीक है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद लाल मिर्च मैं यहाँ पे
एक ये भी टीस्पून होगा, आप चाहें तो कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे आप अपने घर में एल्फाइड इस्तेमाल करते हैं। इसमें मैं शामिल कर रही हूँ हल्दी, इनके थोड़ी सी ज़्यादा का एक अच्छा सा कलर लेके आने के लिए ये होगी। उसके बाद जो मैं इस्तेमाल करूँगी वो है सूखा धनिया, ठीक है। सूखा धनिया और जीरा पाउडर को मैंने साथ में ना इकट्ठा उसके कहते हैं ग्राइंड किया हुआ है, वो इसमें शामिल कर दूँगी 2 चम्मच, ठीक है। चलिए जी, अब इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे हमें लगेगा कि बस अब हमारा जो है ना वो कीमा ब्राउन की शक्ल में आ गया, तैयार हो गया, ठीक है। साथ साथ वो हमारा कीमा जो है ना वो भुन रहा है। इसका आँच हमने बिल्कुल इस टाइम पे बहुत ज़्यादा तेज़ भी नहीं रखनी और बहुत ज़्यादा क्या उसे कहते हैं स्लो भी नहीं रखनी, ठीक है। तो यहाँ पे कीमा जो है ना वो हमारा ब्राउन होने की तरफ आ रहा है और ये देखिए कीमे में अपना काफ़ी पानी छोड़ा हुआ है। इसी पानी में और दूसरे से टमाटर का जो पानी है उसमें कीमा हमारा पकेगा, क्योंकि इसको हमने सिर्फ गिलाना नहीं है, इसकी एक खुशबू को ख़त्म करना है। हम इसका एक आसान तरीका ये भी था कि हम इसको कुकर में सारी चीज़ें डाल दें और जैसे हम अपना गोश्त वगैरह बनाते हैं तो उस तरह बना लेते हैं, लेकिन आप उस तरह भी बना कर देख लें, वो टेस्ट नहीं आएगा जो कि ये हल्की हल्की आंच पे पक के आता है। गर्मी बहुत है तो गर्मी में कुकिंग करना और इस तरह शूट करना बहुत डिफ़िकल्ट है। मैं मतलब सलाम करती हूँ लोगों को जो कि यूट्यूब पे आके इस तरह की घंटों घंटों वीडियो बना कर शूट कर रहे हैं, तो वाकई में ये बड़ा ही मुश्किल काम है। तो मेरा तो है नया नया एक्सपीरियंस है, लेकिन वाकई में जो लोग करते हैं उनका एक सलाम उन लोगों को। तो ये काफ़ी मुश्किल है, लेकिन हाँ अच्छी खाने के लिए आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी और सब्र भी करना पड़ेगा। यहाँ पे मैं इसको 10 मिनट के लिए कवर कर रखी हूँ, ठीक है। बाकी सारी हमारी चीज़ें ठीक ठाक जा रही हैं। अब इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं डालना, बस हमने इस मसाले को ऐड करेंगे और सब्ज़ियाँ जो हमारी बॉयल हो रही हैं वो तकरीबन बॉयल हो चुकी हैं। हमारी आलू मटर 10 मिनट में वो बॉयल हो जाते हैं, वो हम इसमें लास्ट में डालेंगे। यहाँ पे हम इसको कवर देंगे और देन हम इसमें अपने स्पाइसेस शामिल करेंगे। तो चलो मैं इसको कवर करती हूँ, मसाले को ऐड करेंगे और सब्ज़ियाँ जो हमारी बॉयल हो रही हैं वो तकरीबन बॉयल हो चुकी हैं। हमारी आलू मटर 10 मिनट में वो बॉयल हो जाते हैं, वो हम इसमें लास्ट में डालेंगे। यहाँ पे हम इसको कवर देंगे और देन हम इसमें अपने स्पाइसेस शामिल करेंगे। तो चलो मैं इसको कवर करती हूँ, ठीक है। आँच को ये मैंने अपना दूसरा इसका ढक्कन इस्तेमाल किया, क्योंकि इसका जो अपना ढक्कन है वो मेरे पास नहीं है इसका, तो इस वजह से इसको कवर करने के लिए मैं इस्तेमाल करूँ। आप कोई भी अपने इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको हल्की आंच पे छोड़ देंगे 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि हमारी कीमा वो गल जाए और इसकी मिर्च कम हो जाए। उसके बाद मसाला वगैरह शामिल करके आपको मिलते हैं। चलिए जी, यहाँ पे दम से मैंने उतार लिया, पानी फिक्स हो गया, कीमा हमारा जो है ना वो भून चुका है ऑयल में अच्छी तरह से। ऑयल जो है ना वो कीमे छोड़ दिया। अभी ये तकरीबन 50% तक है, 50% को अभी इसका पकना जो है ना वो बाकी है, ठीक है। अब आगे आ जाती है जो हमने इसमें नमक मिर्च वगैरह शामिल किया है, फिर वो तो इसके अंदर, ठीक है जी। पानी का भी मैंने बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया, ये कुछ दही से पकेगा, कुछ मसाले वगैरह शामिल किए हैं, टमाटर वगैरह का पानी छोड़ा, ऑयल में पका, ठीक है जी। तो पानी वाला कोई सीन है ही नहीं इसमें, ठीक है। देखिए जो इसमें जो हड्डी थी ना वो आप देखिए हड्डी अलग हो गया है। तो कीमा भी मेरे गया आगे मैं कर लेती हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि 70-80% तो गल गया होगा। तो मैं इसको 5 मिनट के लिए कवर करती हूँ ताकि दही अपना पानी छोड़ दे थोड़ा, तो दैन फिर इसको ना देखते हैं जी। तो पानी हमारे यहाँ पे खुश्क हो गया, सब्ज़ी मैंने इसमें ऐड कर दी थी, ये जो खसर राय की सब्ज़ी थी वो भी इसमें डाल दिया, ठीक है। तो कीमा हमारा बिल्कुल गल चुका है। मैं बिल्कुल वो वाला कीमा नहीं बनाना चाह रही जो कि खुश्क है, ठीक है। एक कीमा होता है जो बिल्कुल खुश्क सा बनता है, मैं थोड़ा ढाबा स्टाइल चाह रही हूँ, थोड़ा पानी वाला, जिसके मैंने इसका थोड़ा सा इसको ना लिक्विड ही रहने दिया है, कुछ इसका अपना इसमें घी छोड़ा हुआ वो है, कुछ ये दम में जो कसर रह जाएगी वो कवर हो जाएगी और जो इसमें जो पानी थोड़ा सा रह गया वो भी सही हो जाएगा। अब हम इसमें शामिल करेंगे अपना कच्चा प्याज, जो मैंने स्लाइस में कट किया हुआ था वो मैं इसमें डाल दूँगी, ठीक है। ये प्याज कीमा या दम वाला कीमा कह सकते हैं, इस टाइम पे आकर मैं इसमें प्याज ऐड करूँगी। ये जो कच्चापन इसमें प्याज का ये बहुत अच्छा सा आपको एक फ्लेवर देगा। साथ ही यहाँ पर मैं इसमें धनिया शामिल कर दूँगी,
ठीक है। और यहाँ पर अपना प्याज वगैरह शामिल कर दूँगी। इस टाइम पे आके आप टेस्ट कर लें अपना, अगर आपको लगे कि नमक कम है या मिर्च थोड़ी कम है तो आप काली मिर्च इस्तेमाल करें, और नमक आपको चाहिए तो आप उसमें नमक ऐड कर लें, ठीक है। यहाँ पे आप बारी आती है जी दम की। 10 मिनट के लिए इसको दम पे छोड़ दें और जी कीमा हमारा जो है ना वो तैयार है। तो मैं इसको दम पे रखती हूँ, कवर करती हूँ और उसके बाद फाइनल लुक आपको दिखाती हूँ। तो मैं कवर करने लगी हूँ। मैंने इस पर कच्चा प्याज डाला है, ठीक है, क्योंकि मुझे इसका फ्लेवर अच्छा लगता है, तो इस वजह से। और ये है कि ये प्याज कच्चा नहीं रहेगा, जब ये इस पर 10 मिनट दम लगेगा तो ये प्याज जो है ना वो ब्राउन हो जाएगा, पक जाएगा प्याज। तो कुछ लोगों को प्याज नहीं पसंद तो वो प्याज नहीं डालें, ठीक है। इसमें कोई मस्ट नहीं है कि आपने प्याज डालना है, ये आपका अपना टेस्ट है, आप चाहे तो डालें चाहे तो ना डालें, ठीक है। तो आप अगर नहीं प्याज पसंद नहीं करते या नहीं कच्चा खाना चाह रहे तो आप प्याज को ना डालें, सिंपल आप धनिया डाल के इसको दम पे लगा दें। तो मुझे इसका टेस्ट पसंद है, मैं प्याज वाला कीमा जा रही थी तो इस वजह से मैंने कीमे में प्याज ऐड कर दिया। तो इसको 10 मिनट के लिए कवर पे रख के छोड़ देते हैं। तो आज यहाँ पे मैं थोड़ी सी हल्की कर देती हूँ, ठीक है, और इसको कवर कर देती हूँ जी। तो कीमा हमारा बिल्कुल यहाँ पे रेडी है, ठीक है, दम पे लगेंगे। देखिए प्याज अब आपको नज़र भी नहीं आ रहे होंगे। तो ये फाइनल लुक है, कीमा बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसमें मैंने गरम मसाला ऐड कर दिया है, धनिया ऐड कर दिया है। तो अब इसको डिश आउट करते हैं जी। ये देखिए कीमा हमारा बिल्कुल तैयार है। तो माशाल्लाह ये बहुत मज़े का बना है, बहुत जूसी कीमा बना है। तो इसके आलू मटर का बहुत टेस्ट अच्छा आ रहा है, प्याज का टेस्ट भी बहुत अच्छा आ रहा है। तो आई होप सो कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी। सेम इसी तरह की आप रेसिपी तैयार करिए, इंशाल्लाह आपका कीमा बहुत मज़े का बनेगा। तो इसी तरह आप बने रखिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए हमें सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।